अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त आपकी खिदमत में हाज़िर हैं जहान खान व्लॉग आप देख रहे हैं, और हम एक और सफ़र पे इस वक्त रवाना हो चुके हैं। आप देख रहे हैं ऊपर की तरफ क्रेनें खड़ी हैं जो कि इस रास्ते को मज़ीद कुशादा कर रही हैं, और ऊपर से इसको काम जारी है, इसकी चौड़ाई को मज़ीद बढ़ाया जा रहा है वक्त के साथ साथ ज़रूरत के तहत। तो अभी आप देख रहे हैं दोनों साइड भी इस वक्त इसके लिए काम हो रहा है। तो इस वक्त हमारा वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है। हम इस वक्त रियाज़ से तकरीबन निकलने वाले हैं। यह रियाज़ का आखिरी हदूद है और हमारा सफ़र वापसी जिद्दा की तरफ है। माशाल्लाह बड़े खूबसूरत अंदाज में पहाड़, जैसे किसी ने इनको तराशा हो। रियाज़ शहर में इसके जो इर्द गिर्द हैं बड़े खूबसूरत पहाड़ वाक़ हैं। एक बड़ा सिलसिला है पहाड़ों का जो कि मौजूद है, और इस वक्त हम तकरीबन रियाद की हदूद से बाहर निकल चुके हैं, और ये रियाद टू जिद्दा हाईवे है, उस पे हमारा सफ़र जारी है। देखते रहिए जहान खान व्लॉग। और तकरीबन 2 घंटे के सफ़र के बाद अभी हम पहुंच चुके हैं एक मकाम पे, जहाँ पे हम थोड़ा आराम करेंगे, सामान लेंगे, और उसके बाद फिर अपना आगे का सफ़र जारी रखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मतलब पाकिस्तानी, और इस जगह का नाम है इस ऑरेंज पेट्रोल स्टेशन। ये पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है वहाँ पे। माशाल्लाह ये पूरे खानों की तफसील इस पे लिखी हुई है, देख सकते हैं। और उसके साथ ही ये तुर्की का रेस्टोरेंट, मतम तुर्की। माशाल्लाह यहाँ पे भी पाकिस्तान और तुर्की के रेस्टोरेंट जो हैं वो साथ साथ हैं। जिस तरह की हमारी लाजवाब दोस्ती है, हमारे ताल्लुकात हैं, और जिस तरह का हमारा तुर्की के भाइयों के साथ भाईचारा है, तो यहाँ पे भी एक साथ है। तो इसके साथ साथ गाड़ी को भी थोड़ा आराम देते हैं ताकि गाड़ी फ्रेश हो, और फिर हम आगे का सफ़र जारी रखें। तो जनाब हम आ चुके हैं कुछ सामान लेने। आप देख सकते हैं ये है क्रोसान, साथ में ये लाइन है बिस्किट की, मुख्तलिफ़ किस्म के बिस्किट हैं, यहाँ पे चिप्स हैं, और साथ ही यहाँ पे ये डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, लबन है, दूध है, जूसेस हैं, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, पानी मया बारिद, ये सब चीज़ें यहाँ मौजूद है। एक बड़ा स्टोर है ये, इसमें हर किस्म का सामान दस्तयाब है। और माशाल्लाह ये देखें, ये सामान अगर किसी को अगर पिकनिक वगैरह पे जाना है, कैंपिंग करनी है, तो उसका सामान भी यहाँ पे मौजूद है। तो हमने अपनी ख़रीदारी कर ली है। हम अभी वापसी का सफ़र शुरू करते हैं। ये बाहर का नज़ारा देखें पेट्रोल स्टेशन का। हवा काफ़ी अच्छी चल रही है यहाँ पे, और गर्मी का एहसास कम है। अभी ज़ोर का वक्त है, लेकिन गर्मी का एहसास यहाँ पे कम है। खुला इलाका है, हवा तेज़ चल रही है। तो ये हमने शॉपिंग कर ली है, तो हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो अभी हमने मज़ीद कोई 1 घंटे का सफ़र किया था कि हम यहाँ पे रुक गए हैं। हालात सफ़र के लिए नासाजगार हैं। इस वक्त तेज़ रेगिस्तानी तूफ़ान है इस वक्त, और साथ में हल्की हल्की बारिश भी है, तेज़ हवा भी चल रही है, आप देख सकते हैं। और बिल्कुल
सामने कुछ नज़र आना बहुत मुश्किल है, तो हम इस वक्त रुक चुके हैं। जब थोड़ा तूफ़ान कम होगा तो फिर हम अपना सफ़र शुरू करेंगे। तो ये अक्सर यहाँ पे इन रास्तों में ये हालात पैदा हो जाते हैं। तो थोड़े वक्त के बाद बारिश वगैरह का सिलसिला कम हो गया, तो हमने अपना सफ़र दोबारा शुरू कर दिया है और हम उस इलाके से निकल चुके हैं। तो माशाल्लाह आगे का मतलब बिल्कुल साफ़ है। तो इंशाल्लाह सफ़र हमारा जारी रहेगा। तो इस वक्त आप देख रहे हैं जान खान व्लॉग, और आप सबसे दरख्वास्त है कि अगर आपने ये चैनल अभी तक लाइक नहीं किया तो इसको लाइक कर दें, साथ ही सब्सक्राइब कर दें और उसके साथ घंटी का निशान दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको मज़ीद मालूमाती और यादगार वीडियो मिलती रहें। और साथ ही साथ अपने दोस्त अहबाब के साथ इसको ज़रूर शेयर करें, ताकि उन तक भी ये मालूमात पहुंचती रहे। ले जी, इस वक्त हम तकरीबन एक और स्टेशन के पास पहुंच चुके हैं। ये इसका नाम है गासोलीन पेट्रोल स्टेशन। ये उसका बाहर का नज़ारा है। तो तकरीबन हमने अभी अपना आधा सफ़र तय कर चुके हैं इस वक्त। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा बड़ी जगह है, पेट्रोल पंप है, साथ ही मस्जिद है जहाँ से भी नमाज़ पढ़ी हमने असर की। चले अभी कॉफ़ी का टाइम है, कॉफ़ी लेते हैं हम। और यहाँ देखें अंदर आके माशाल्लाह ये सिस्टम है इनका। और ये देखें मजलिस। अभी हम ले रहे हैं चाय कड़क चाय, ठीक है। और कॉफ़ी भी है, कहवा भी है, तुर्की कहवा भी है, अरबी कहवा भी है। तो मुख्तलिफ़ आइटम है। और साथ में ये बेकरी आइटम। हमारी कड़क चाय तैयार हो रही है अभी। तैयारी के मराहिल में। माशाल्लाह बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। बड़ी प्यारी। तो आप यहाँ बैठें आराम से, टेक लगाएं, चाय पिएं, कॉफ़ी पिएं और साथ में इस माहौल के मज़े भी लें। तो अभी हमारा आधा सफ़र हो चुका है, आधा सफ़र बाकी है।
been a long flight, stayed on a strange time. It's a strange time in my life. I took a drive to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey, you called, I let you in and 4 walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Ooh. Now baby, just go ghost. Ooh. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close, too close. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here, out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close. So baby, just go ghost. और साथ ही साथ आपका शुक्रिया अदा करते हैं वीडियो देखने का, बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह आपको मज़ीद इस तरह की वीडियो मिलती रहेंगी। अगर आप इसको सब्सक्राइब कर दें तो आपको मज़ीद वीडियो का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा।